अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ दादा होम्योपैथ डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक, विशाल होम्योपैथिक क्लिनिक उकाड़ा। आज की हमारी होम्योपैथिक रेमेडी का नाम है बेसिलिनम। डॉक्टर हानिमन आजम रहमतुल्लाह अलैह को सल्यूट, जिन्होंने नौसोड का एक निज़ाम हमें दे दिया। ये टीबी के बैक्टीरिया से बनने वाली दवा बेसिलिनम होम्योपैथिक तरीका इलाज में इस्तेमाल करवाई जाती है। जब टीबी का कोई भी दर्जा हो, फेफड़ों की ये तकलीफ इंतहाई शदीद होती है, और डॉक्टर हानिमन के इस थ्योरी के मुतारफ कराने से पहले तो लोग इस बीमारी से मर जाया करते थे, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक तरीका इलाज में उसका मुकम्मल शफायाबी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इलाज मौजूद है। लिहाजा बेसिलिनम देंगे ऐसे मरीजों को जो खानदानी टीबी वाले हैं, मौरूसी टीबी वाले हैं, जो पैदाइशी टीबी वाले हैं, लिहाजा जिनको माहौलियाती टीबी है, उसका कोई भी दर्जा है, कोई भी कंडीशन है, अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको हाई पोटेंसी में नसोड़ को आमतौर पर इस्तेमाल करवाया जाता है, करवाएंगे इस्तेमाल, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मरीज को शफा देंगे। इसके साथ साथ फेफड़ों में जो है वो बलगम जमा होती है और बलगम निकलने में तकलीफ महसूस होती है, और फेफड़े बलगम से भरे हुए होते हैं। बलगम नुमा मवाद खांस खांस के बेचारा मरीज जो है वो उसको निकालने की कोशिश करता है, कुछ निकलता है, कुछ फिर वापस चला जाता है, और फेफड़े भरे बलगम से भरे होने की वजह से इंतहाई बहुत तकलीफ से मरीज अपने सांस को स्टेबल करता है। लिहाजा जब तंगी तनफ़्फ़ुस हो, फेफड़ों बलगम से भरे हुए हों, बलगम निकलने का नाम ना ले, मरीज बेचारा मौत जिंदगी की कश्मकश में हो, तो इंशाअल्लाह बेसिलिनम उसके लिए अल्लाह के हुक्म से शफा याबी का पैगाम है। दूसरे नंबर पर बेसिलिनम अल्हम्दुलिल्लाह वहां भी काम करती है कि जब एक मरीज बेचारा अद्वियात अनगिनत खा कर थक चुका हो, उसको कोई किनारा नजर ना आ रहा हो, कोई सहारा नजर ना आ रहा हो, अल्लाह की तौफीक के साथ उन तमाम अद्वियात के असर को ज़ायल करने के लिए, ख़त्म करने के लिए, जैसा कि जब हम दवाई खाते हैं मैदे में जाती है, फिर वो खून में शामिल होती है, फिर जब एक्सचेंजेस ऑफ गैसेस इन द सेल्स होता है तो वो फिर फेफड़ों को मुतासर करता है। लिहाजा जब फेफड़े मुतासर हो जाएं और खून के अंदर केमिकल अद्वियात के मौजूद हों, तो उनके तमाम के असर को ज़ायल करने के लिए बेसिलिनम बेहतरीन दवा है। और फिर उस केमिकल की वजह से दिमाग पर असर होता है, मरीज बेचारा पागलों जैसी हरकतें करता है और उसको समझ नहीं आती, वो इंतहाई कुंद ज़हन हो जाता है और वो चीज़ें भूल जाता है, वो अपना नाम भूल जाता है, वो अपने काम भूल जाता है। लिहाजा जब इंतहाई बेतहाशा अद्वियात खाने की वजह से ऐसी मरीज की कैफियत हो जाए, तो बेसिलिनम इंशाअल्लाह 1 mcm में बस चंद खुराकें देनी पड़ेंगी, अद्वियात के असर भी ज़ायल, उसकी दिमागी कैफियत भी वापस, और अल्लाह के फजल से वो शफायाब भी हो जाएगा। और ऐसी खवातीन जिनके बच्चे पैदा होने के फौरन बाद उनको निमोनिया हो जाता है, डबल निमोनिया हो गया जी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बस बच्चा ही फौत हो गया, ऐसी मेरी वो बेटियां, मेरी वो बहनें जिनके खानदान के अंदर ये टीबी की हिस्ट्री मौजूद है, और जब भी वो बच्चा पैदा करती हैं तो उनका बच्चा जो है वो निमोनिया और डबल निमोनिया से फौत हो जाता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट के अंदर बेसिलिनम ऐसा नसोड़ और ऐसी बेहतरीन शफा याबी वाली एक पोटेंसी और रेमेडी मौजूद है कि वो हामिला को हमल के दौरान आप इस्तेमाल करवाते रहें। हर महीने CM की एक खुराक, बेसिलिनम CM की एक खुराक हर महीने प्रेगनेंसी के दौरान उस खातून को देते रहें। जब बच्चा डिलीवर हो जाए, बच्चे को फौरन बेसिलिनम 200 की एक खुराक इस्तेमाल करवाएं, और उसकी वालदा को फिर डिलीवरी के बाद एक खुराक इस्तेमाल करवाएं। 41 दिन यानी सवा महीना पूरा होने के बाद बच्चे को फिर 200 की एक खुराक दे दें बेसिलिनम की, और उसकी वालदा को फिर CM की एक खुराक दे दें। अल्लाह गवाह है, वो औरत अगर 1 दर्जन बच्चे भी पैदा करेगी, इंशाअल्लाह कोई भी निमोनिया से फौत नहीं होगा। और जिस बच्चे का हमने ट्रीटमेंट किया है और उसको पैदाइश के बाद और सवा महीने के बाद बेसिलिनम 200 की 2 खुराकें दी गई है, उसकी अल्लाह करे 1000 नस्ल पैदा हो, इंशाअल्लाह उसमें निमोनिया नहीं होगा। और नसोड़ हमेशा 200 1 mcm में इस्तेमाल किया जाता है, ये 30 वल्टी में देना नुकसान देता है। लिहाजा बेसिलिनम जो भी है ये 200 1 mcm में देंगे, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिम्टम, अकॉर्डिंग टू कंडीशन ऑफ पेशेंट देंगे तो इंशाअल्लाह नस्लें शफा याब होंगी, नस्लें। अस्सलाम वालेकुम।